तो हमने इसमें प्रोसेसर जो यूज किया है वो i5 12400F यूज किया है। V66ME DDR4 का मदरबोर्ड यूज करा है। XPG का गेमिंग D30 जो कि CL16 और 3200 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पे काम करता है। अगर SSD की बात करें तो हमारे पास WD का SN570 है। एक्सटर्नल स्टोरेज ड्राइव हमने WD की जो है 1TB की हार्ड ड्राइव इसके अंदर यूज करी है। बेसिक जो एयर कूलर जो कि 1500 रुपए के अंदर आ जाता है वो आप लगा दो, तो हमने गैमेक्स का 400 V2 लगाया है इसके अंदर। कूलर मास्टर का 650 वॉट्स का ब्रॉन्ज लेवल सर्टिफाइड पावर सप्लाई यूज करी है। इसके अंदर रिवॉल्यूशन का 01 यूज करा है जो कि एक अच्छा आपका कैबिनेट आता है।